एक बात याद रखना, जिंदगी और जिंदा दिली के साथ में बड़ी मेहनत और बड़ी मोहब्बत के साथ हजरत की आमद हुई है। तो ऐसा नारा लगाना कि अगल बगल में नरसिम्हानंद की बची खुची औलाद हो तो आवाज सुनकर खुदकुशी करने पर मजबूर हो जाए। मैंने 4 मिसरा उस वक्त कहा था कि अहले सुन्नत का वो चट्टान खड़ा होता है, तन्हा रह के भी तूफान खड़ा होता है। अजमते सरवरे कौनैन पे जब हमला हुआ, आग में कूदने सलमान खड़ा होता है।